दर्जे से आते हैं। ये अगर कोई काम करे तो इनको कोई गलत नजरिए से नहीं देखेगा, लेकिन ये जो दो महिलाएं हैं ये काम करे तो बहुत ज्यादा विवाद बढ़ ऐसे सकता भी था। हमारे मिथिला में जो महिलाएं हैं, जो यहाँ की लड़कियां हैं, उनको परिवार के लोग इस लाइन में आगे आना नहीं देना चाहते, बिल्कुल सही है। लेकिन फिर भी जब एक कामयाब अगर लड़की हो जाती है, कोई महिला हो जाती है, तो उसके पीछे 10 काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं। कहते हैं ना कि वो सफलता का रास्ता एक इंसान चलता है उसमें और घास को खत्म करता है, उसके पीछे पीछे 10 लोग आ 10 जाते हैं। लोग आ जाते हैं। तो उसमें जहां तक इन लोगों ने आगे से बढ़ के आगे काम किया, तो इनको देख के बहुत सारी लड़कियां अभी आगे आने लगी हैं बिल्कुल सही। और फोन भी करती हैं और वो गर्व महसूस करती है कि हमारा मिथिला मैथिली एक फिल्म विश्व सेक्टर पटल पे उसका नाम हो रहा है। नाम हो रहा है। और गर्व की बात है कि 8वीं सूची में भी नाम हो गया। बिल्कुल। और इसका राज्य का भी दर्जा की मांग चल रही है मिथिला को। बाकी तो हम लोगों का एक ये है कि इससे पहले हम भोजपुरी और दूसरे भाषाओं में काम करते थे, लेकिन जब हमें अपने यहाँ की चीज़ों को जब हमने देखा तो हमने सोचा कि इसी चीज़ों को आगे क्यों ना बढ़ाया जाए और अपना मिथिला मैथिली के लिए काम किया जाए, तो ये भी एक अच्छे स्तर पे जा सकता है। सही बात है। और ऐसा ही हुआ, जब हमने शुरू किया तो बहुत निराशजनक हमें निराश हुआ इस लाइन में, क्योंकि आगे बढ़ने का कोई रास्ता नहीं मिल रहा था। लेकिन धीरे धीरे जब हमने मेहनत करना शुरू किया तो सफलता ऐसे ही होने लगा कि मिलियन, 2 मिलियन, 3 मिलियन में ऐसे हमारा वीडियो, मतलब ये चैनल का सब्सक्राइबर सब जाने लगा और कितना कितना मिलियन पार व्यूज करने लगा। तब हौसला और भी बुलंद हुआ और मेहनत और भी और आगे कहीं बढ़ी। ना कहीं जिन लोगों को समाज ने ठुकरा दिया होगा, हाँ। जिन लोगों को समाज एक अलग नजरिए से देखता था, और उन लोगों को इन्होंने एक नई पहचान दे दी और इन्होंने वो पहचान इन्हें दे दी है जिस पहचान के ये मोहताज नहीं है। और सबसे ज्यादा खुशी हमें तब होता है जबकि हमें छपरा, सिवान, गोपालगंज या बाहर बाहर भोजपुर के बहुत देश विदेश से जब फोन आता है कि हम लोग भी मैथिली देख रहे हैं, तब जाके हमें बहुत खुशी सुकून होता मिलता है, होगा। सुकून मिलता है कि हमारा भाषा मतलब नहीं समझ आने के बावजूद भी देखते हैं। और वो लोग कहते हैं कि आप लोग जो बोलते हैं, अहाँ सब जे बजै छियै मैथिली, उ ततेक मिठास बजै छियै जे हमरा सबके सुनऽ में बड़ नीक बिल्कुल लगै छै। बिल्कुल सही बात है। दोसर बात, ई छोटका छोटका जे नैन टटा कलाकार सब छथिन, ई सब जे टुकुर टुकुर के चलै छथिन तऽ बड़ा मोन लगै छै। तऽ हिनका दौड़नाइ वाला देखबे करै छियै सीन, हिनका चलनाइ वाला, और तीनू आदमी एक जगह आबि जियो। आ जब हिनकर तीनू आदमी के जोड़ी खड़ा होइ छै तऽ बुझाइ छै एक नया फिल्म के निर्माण शुरू भेलै हन। ओहि फिल्म के टाइटलो जल्दी नहि मिलैत रहैया जे कथी राखी। छोटे छोटे सपने, छोटे छोटे प्यार, छोटा सा है घर मेरा, छोटा सा परिवार। बिल्कुल। बाकी अगला एपिसोड आपको मिलेगा इनके अंदाज में मिलेगा, उसको जाके जरूर देखिएगा। तब तक इस वीडियो को देखने के लिए तमाम दर्शकों का बहुत बहुत आभार। जय हिंद।